दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल रूमर टीवी में। और आज हम क्या करने जा रहे हैं, आज हम करेंगे प्रिंटर की रिव्यू डिटेल और दूंगा। जो प्रिंटर है उसका नाम है एप्सन का L3115 और उसके बारे में बात करूं तो आपको बॉक्स की आपको बता दूंगा बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है। और इसकी बात करूं तो प्रिंटर आपको ऑल इन वन प्रिंटर है। इसमें आप प्रिंट, कॉपी और स्कैन तीनों चीज़ कर सकते हो। इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दूँ कि इसमें आप इको टैंक मिलता है, आप अलग से रिफ़िल कर सकते हैं इसको बहुत ही आसान तरीके से। इको टैंक बहुत ही किफ़ायती रहता है। यदि आप कोई प्रिंटर ले रहे हैं तो इको टैंक में आप बाहर से आप रिफ़िल ला के इसे फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है वो दिखा देता हूँ आपको। तो दोस्तों ये प्रिंटर आता है, और आपको यहाँ पे एक केबल मिल जाती है चार्जिंग, यहाँ आप लाइट से जोड़ने के लिए दोस्तों ये केबल मिल जाती है। दोस्तों अब बात करते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलता है। बॉक्स के अंदर आपको तो मैंने प्रिंटर दिखा चुका हूँ, ये बॉक्स है। इस बॉक्स को आप देख लीजिए, एप्सन का L3115 आपको यहाँ से मैंने ब्लू कलर का बुलवाया हूँ, ऊपर ब्लू कलर का टॉप, और आपको वाइट कलर का मिलता है। इसमें डबल कलर का आते हैं और मैंने ये ऑफलाइन खरीदा हूँ। ऑनलाइन आपको यदि लिंक चाहिए तो लिंक दे दूँगा मैं। और दोस्तों इसके अंदर आपको ये इंक आ जाती है 4, ये आपको मैग्नेटा मिल जाती है, आपको ब्लैक मिल जाती है और ये येलो, और ये आपको क्यान मिल जाती है, CN इसका इंक का नाम है। तो आपको 4 इंक लगती है जो कि आपको बॉक्स के अंदर ही आपको ये मिल जाती है चारों सामान। ये चारों इंक आपको शुरू बार जब आप रिफिल करवा लेंगे तो उसके साथ ही आपको ये मिल जाएगी। और दोस्तों बॉक्स के अंदर आपको उसका मैनुअल कार्ड और ये आपको ये साफ़ करने के लिए चीज़ मिलती है, और ये आपको CD मिल जाती है ड्राइवर, क्योंकि आपको इंस्टॉल करना रहा बाद में आप कंप्यूटर में लगा के इसे दोबारा आपका ड्राइवर यदि इंस्टॉल करना है आपका प्रिंटर के लिए तो आप इससे कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें आपको वारंटी कार्ड मिल जाता है बॉक्स के अंदर, और आपको एक गाइडलाइन मिल जाती है, गाइड बुक्स, जिसमें आपको किस तरह इस्तेमाल करना है वो लिखा रहता है, और बहुत सारी ये बुक है आप देख सकते हैं। और दोस्तों आपको इसमें USB केबल मिल जाती है, इससे आप अपने PC को अपने प्रिंटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें आती हैं इस बॉक्स के अंदर दोस्तों। और आपको बता दूं कि अब इसके फीचर्स की बात कर लेते हैं, इसकी डिटेल दे देता हूँ आपको क्या क्या चीज़ है इसमें। तो आगे बढ़ते। तो दोस्तों आप इसकी फीचर की बात करते तो आपको इसका सबसे पहले प्रिंटिंग चार्ज बता देता हूँ। इसका प्रिंटिंग चार्ज है 7 पैसे पर आपको ब्लैक पेज, पर वन ब्लैक पेज आप यदि प्रिंट करते हैं, ब्लैक एंड वाइट आपको फोटोकॉपी निकालते हैं तो आपको 7 पैसे देना पड़ेगा। और आपको 18 पैसे कलर आप प्रिंट करते हैं तब देना पड़ेगा एक पेज का। और आपको बता दूं दोस्तों इसकी स्पीड के बारे में बात करूं तो आपको 33 पेज पर मिनट देता है, और आप कलर यानी ब्लैक में करते हैं जब आपको 33 पेज पर मिनट देता है, और आप यदि कलर में करते हैं तो ये आपको 15 पेज पर मिनट देता है। और इस साथ दोस्तों आपका इसका रिजोल्यूशन 5760 इंटू 1440 इसका रिजोल्यूशन है। और आपको बता दूं दोस्तों ये ऑल इन वन प्रिंटर है, इसमें आप प्रिंट, स्कैन, फोटोकॉपी दोनों कर सकते हैं। और ये वाईफाई नहीं है, इसमें वाईफाई नहीं है दोस्तों, ये ऑफलाइन ही चलता है। आप इसमें USB केबल आपको दिखा दे, इससे आप कनेक्ट करके लैपटॉप में कनेक्ट करके इसे कनेक्ट कर सकते हैं, और वहाँ से आप प्रिंट करके और स्कैनिंग करना है तो आप सब उससे कर सकते हैं इस केबल को कनेक्ट करके। तो दोस्तों अब इसके प्राइस की बात करूँ तो ये अभी अमेजोन में 10,899 का है, और मैंने ये ऑफलाइन खरीदा तो मेरे को, अब मैं बता देता हूँ मुझे कितने का पड़ा है। वो है 10,000 का मुझे पड़ा है ऑफलाइन। तो दोस्तों आपको यदि ऑनलाइन खरीदना है तो आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं, 10,899 का पड़ेगा। मैं आपको उसकी लिंक दे रहा हूँ आपको डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ जाके भी आप ले सकते हैं। और आपको वहाँ से जो फ्लिपकार्ट, अमेजोन से आपको फ्री इंस्टॉलेशन सर्विस भी मिल रही है। दोस्तों इसका रिव्यू दूँ तो मेरे अभी 6 to 8 मंथ हो चुके हैं इसे चलाते हुए। तो दोस्तों मेरे पास जो प्रॉब्लम आई है मेरे 8 मंथ के अंदर, तो दोस्तों जब मैं ये बूट होने में अभी शुरू में तो बहुत सही बूट होता था और बहुत सही चलता था, मगर अभी इसे बूट होने में टाइम लेता है। और जब हम प्रिंट करते हैं तो बीच में अटक जाते हैं पेज और निकलते नहीं है, यानी अटक जाता है। फिर इसे ऑफ करो फिर ऑन करो तभी चलता है। और दोस्तों इसके साथ बता दूं कि कई पेज में आपको इसमें लाइनिंग दिखेगी, बीच में एक बहुत ही पतली लाइन आप दिखती है। तो दोस्तों इस तरह से मेरे में कुछ थोड़ी प्रॉब्लम आई थी, वो तो ठीक हो चुकी है, मैंने ठीक करवा ली हूँ। और इसमें आपको वारंटी पीरियड मिलता है 1 ईयर का, और 30,000 पेज का आपको मिलता है इसमें वारंटी। दोस्तों हम इसे चालू करते हैं, इस तरह से आपका ग्रीन लाइट जल जाएगा दोस्तों। और यह पेज आप यहाँ निकालेंगे, मेरे पास ऐसा लगेगा दोस्तों। और यहाँ पे आप दोस्तों पेज डालेंगे, और एक आपको कुछ नहीं है अभी तो वाइट पेज निकल जाएगा नीचे इस तरह से।
इस तरह से खुल जाता है। और ये इको टैंक फिल करने के लिए है, आप यहाँ से इसको ओपन करके डाल सकते हैं। और ये आपका यहाँ पे रेड लाइट जलता है, ये आपकी इंक खत्म होने का दिखाता है। और यहाँ पे यदि आपका यदि यहाँ पे रेड लाइट दिखाता है, ये पेज पे आप देख रहे हैं, पेज दिख रहा है, आपको जूम करके दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पे यदि आपको दिखता है तो आपको यहाँ पे आपके पेज एंड होते हैं, तब आपको यहाँ पे रेड लाइट जलता है। और यहाँ पे आपका यदि यहाँ पे आपका रेड लाइट जलता है तो यहाँ पे आपके इंक खत्म होती है, उसका वो इंडिकेट करता है। तो यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।